दोस्तों अगर आपके फ़ोन में आवाज़ नहीं आ रहा है या फिर आ रहा है तो बहुत स्लो आ रहा है तो आपने बिल्कुल सही वीडियो पे क्लिक किया है, क्योंकि आज की इस वीडियो में मैं आप लोगों को कुछ ऐसे ट्रिक यानी कि कुछ ऐसे सेटिंग्स के बारे में बताने वाला हूं जिन सेटिंग को अगर आप लोग कर लेते हैं तो ऐसे में 99% चांस है कि आप लोगों का ये प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा, यानी कि साउंड प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा। तो आप लोग इस वीडियो को एंड तक जरूर देखिएगा। चलिए बिना किसी देरी के इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो दोस्तों आपको सबसे पहले क्या चेक करना होगा, अगर आप लोगों के फ़ोन से साउंड का मतलब आवाज़ नहीं आ रहा है तो उसके लिए आप लोगों को इस तरह से ऊपर से स्वाइप करना है एंड यहाँ पे आप लोगों को सबसे पहले ये चेक कर लेना है कि कहीं आपका फ़ोन म्यूट मोड में तो नहीं है, जैसा कि आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं। तो आपको सबसे पहले यही चेक कर लेना है, क्योंकि काफ़ी बार ऐसा होता है कि आप लोग यहाँ पे म्यूट पे क्लिक करके एंड ऐसे में आप लोग भूल जाते हैं या फिर आप लोगों का ध्यान यहाँ पे नहीं रहता है तो भी आप लोगों का आवाज़ नहीं आता है। तो आपको सबसे पहले इस सेटिंग को चेक कर लेना है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे अगर इसको करने के बाद भी नहीं सही होता है तो आपको अपने मोबाइल के सेटिंग को ओपन करना है एंड उसके बाद दोस्तों यहाँ पे आप लोगों को साउंड एंड वाइब्रेशन का एक ऑप्शन फाइंड करना है। देन उसी पे आप लोगों को क्लिक कर देना है। अब दोस्तों यहाँ पे आप लोग देखेंगे साउंड एंड वाइब्रेशन का पेज खुल के आ जाएगा। तो यहाँ पे वाइब्रेट म्यूट, यहाँ पे आपको सबसे पहले साउंड वाले पे टिक कर देना है, अगर टिक नहीं है तो। उसके बाद नीचे में देखेंगे तो वॉल्यूम देखने को मिलेगा, तो आपको वॉल्यूम पे क्लिक करना है एंड यहाँ से आप लोगों का जो है अगर कम है, ऐसे यहाँ पे आप लोगों का डाउन है वॉल्यूम, तो आपको उसे बढ़ा देना है। ठीक है, कुछ इस तरह से यहाँ पे आप लोगों को बढ़ा देना है। अब इतना कर लेने के बाद भी अगर आप लोगों का ये प्रॉब्लम ठीक हो जाता है तो अच्छी बात है, अगर नहीं होता है तो आपको यहाँ से बैक चले जाना है। बैक जाने के बाद दोस्तों यहाँ पे आप लोगों को पुनः बैक चले जाना है और यहाँ पे आप लोगों को सर्च करना है डू नॉट डिस्टर्ब। यहाँ पे हम सिंपली सर्च कर लेते हैं डोंट डिस्टर्ब मोड। ठीक है, यहाँ पे डू नॉट डिस्टर्ब के यहाँ पे हमारा ऑप्शन आ चुका है, तो हम सिंपली इसी पे क्लिक कर देंगे एंड यहाँ पे आप लोगों को सबसे पहले ये चेक कर लेना है कि कहीं ये आप लोगों का सेटिंग इनेबल तो नहीं है, क्योंकि काफ़ी लोग ऐसे होते हैं जो है स्लीपिंग के टाइम में इस डू नॉट डिस्टर्ब मोड को इनेबल कर देते हैं। तो ऐसे में यहाँ पे कोई भी मैसेज आता है, कॉल आता है, तो ऐसे में आप लोगों का जो है कुछ भी यहाँ पे नोटिफिकेशन यानी कि कुछ भी साउंड नहीं आता है। तो आपको सबसे पहले ये भी चेक कर लेना है कि कहीं यहाँ पे आप लोगों का ये ऑन तो नहीं है। अब दोस्तों इतना सेटिंग कर लेने के बाद अगर आप लोगों का प्रॉब्लम सही हो जाता है तो आप लोग वीडियो को लाइक कर दीजिए, नहीं सही होता है तो मैं आप लोगों को बताता हूँ तरीका। तो आपको किसी भी शॉप पे या फिर सर्विस सेंटर पे अपने मोबाइल के स्पीकर को चेक कराना होगा। काफ़ी बार ऐसा भी होता है कि आपका जो है मोबाइल का जो है स्पीकर ख़राब हो जाता है तो भी यहाँ पे साउंड नहीं आता है। सो दोस्तों उम्मीद है कि आप लोगों को वीडियो पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल पे पहली बार आए हैं चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। चलिए मिलते हैं अगली वीडियो में किसी नेक्स्ट टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।